हे गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Xiaomi की तरफ से आने वाला स्मार्टफोन जो कि है Xiaomi 14। तो गाइस चलिए जल्दी से इस स्मार्टफोन को रैपर से बाहर निकालते हैं और देखते हैं इसका फर्स्ट लुक। ओ माय गॉड, दिस इज रियली क्रेजी गाइस। रियली मैं तो इस स्मार्टफोन का फैन हो गया। जो बैक साइड में ग्लोसी फिनिश के साथ जो स्क्वायरी शेप का कैमरा मॉड्यूल देखने को मिल रहा है आपको, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। तो गाइस चलिए अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन की सारी स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इसकी बॉडी की। तो फ्रंट और बैक में आपको ग्लास देखने को मिलने वाला है और बैक में आपको सिलिकॉन पॉलीमर देखने को मिलने वाला है और साथ ही साथ साइड का जो फ्रेम है वो आपको एल्युमिनियम का देखने को मिलने वाला है। और गाइस इस स्मार्टफोन में अब तक का लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम यूज किया गया है जो कि है हाइपर OS, जो पिछले वाले MIUI 14 से बहुत ज्यादा बेटर है। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन की कैमरा सेक्शन की। तो इस स्मार्टफोन में आपको ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाला है, जिसमें 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा और 50 ही मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा होगा और 50 ही मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस होगा, जिससे आप 8K 24 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग बड़ी आसानी से कर सकते हो। और फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा, जिससे आप 4K 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग बड़ी आसानी से कर सकते हो। अब बात करते हैं डिस्प्ले की। तो इसमें आपको 6.36 इंचेस की LTPO OLED डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, साथ ही साथ 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। तो गाइस अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की। तो इसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज किया गया है वो है एकदम लेटेस्ट Android 14 और इस स्मार्टफोन में जो प्रोसेसर यूज किया गया है वो है Snapdragon 8 Gen 3 का चिपसेट। तो अब चलते हैं मेमोरी की तरफ। तो इसका जो बेस वेरिएंट होने वाला है वो 8GB रैम प्लस 256GB इंटरनल स्टोरेज ऑप्शन के साथ, और इसका जो हाईएस्ट वेरिएंट होने वाला है वो है 1TB प्लस 16GB रैम। तो गाइज अब बात करते हैं बैटरी की। तो इस स्मार्टफोन में आपको 4610 mAh की बैटरी देखने को मिलने वाली है, जिसको चार्ज करेगा 90 वाट का फास्ट चार्जर और साथ ही साथ 50 वाट का वायरलेस चार्जिंग और 10 वाट का वायरलेस रिवर्स चार्जिंग आपको देखने को मिलने वाला है। तो अब बात करते हैं इसकी प्राइस क्या रहने वाली है और ये लॉन्च कब होने वाला है। गाइज प्राइस की बात करूँ तो इसका प्राइस रहने वाला है अराउंड 45,000 और ये इंडिया में लॉन्च होने वाला है दिसंबर के मंथ में। अभी इसका ऑफिशियल डेट अनाउंस नहीं हुआ, जब अनाउंस होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आपको एक बेटर परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन चाहिए या फिर कैमरा सेंट्रिक फोन चाहिए तो ये फोन आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट चॉइस है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, और ऐसे ही मोर इंटरेस्टिंग एंड टेक वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।